गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। परिजन कल्याण समिति के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे एडिंग साउंड इफेक्ट टू वेब पेजेस। वेब पेज में आवाज के प्रभाव डालना। वेब पेज में हम आवाज के प्रभाव कैसे डाल सकते हैं, यह सब हम आज की इस वीडियो में सीखेंगे। वेब पेज में आवाज के प्रभाव डालने के लिए बीजी साउंड टैग को प्रयोग किया जाता है। इस टैग में AUMIDI, वेब आदि प्रकार के फाइलों को प्रयोग किया जा सकता है। इसके कुछ बीजी साउंड के साथ हम कुछ एट्रीब्यूट्स यूज कर सकते हैं, जिससे हम हमारा जो साउंड है उसको कितनी बार दोहराना है, किस टाइप से वो आना चाहिए, उसका जो बैलेंस है वो सब सेट करना है। तो उन सभी टैग के बारे में हम नीचे समझते हैं। सबसे पहला है बैलेंस। इस एट्रीब्यूट से स्टेरोफोनिक का बैलेंस टैग किया जाता है। हम बीजी साउंड के साथ अगर बैलेंस टैग देंगे तो इससे स्टेरोफोनिक का बैलेंस टैग कर सकते हैं। लूप नंबर सेकंड पर है लूप। इससे दिया गया साउंड या गाना कितनी बार दोहराना है यह तय किया जाता है। दोहराने की संख्या पूर्ण संख्या में होनी चाहिए, जैसे कि 1, 2, 6, 8, 10 इत्यादि। एग्जाम्पल के लिए हम देखते हैं, अगर हम यहाँ पर इस तरह से कोई गाना दोहराना चाहते हैं तो हम वहाँ पर देंगे BG साउंड SRC, कॉल लगाएंगे और जो भी आपका साउंड है उसको आप लिख देंगे, जैसे कि अभी हमने यहाँ पर लिखा हुआ है zoom.pep। आप यहाँ पर जो भी आपका साउंड होगा उसका जो भी एक्सटेंशन वगैरह होगा वो आप यहाँ पे लिख देंगे। कितनी बार आपको लूप कराना है वो आप यहाँ पे इस तरह से लिख देंगे। SRC कौन सी फाइल या URL जोड़ना है, यह इस एट्रीब्यूट से निश्चित किया जाता है। उदाहरण के लिए हम टैग देंगे BG साउंड, उसमें हम SRC क्यों दे रहे हैं, क्योंकि हम यहाँ पर इसके आगे लिखेंगे कि हमें कौन सी फाइल जोड़ना है। जैसे कि हमारी HTML की जो भी फाइल है, जहाँ जिस भी लोकेशन पर सेव है उसी के पास ये zoom.web के नाम से सेव होगा। जो भी साउंड हम लेना चाहते हैं उस तरह से सेव होगा। इस कमांड से zoom.web ये फाइल जुड़ जाती है। वॉल्यूम, आवाज की मात्रा जोर से होनी चाहिए या फिर धीरे होनी चाहिए, ये इस एट्रीब्यूट से तय किया जाता है। किससे? वॉल्यूम वाले से। यदि इसका मान 0 रखते हैं तब सबसे ज्यादा आवाज फुल वॉल्यूम आती है। यदि इसका मान हम -10,000 रखते हैं तब आवाज बंद हो जाती है। उदाहरण, अगर हम यहाँ पर देंगे BG साउंड SRC, इक्वल लगाकर SRC जो भी हमारी फाइल लोकेशन है वो, और वॉल्यूम 0 कर देंगे तो ये बहुत ज़्यादा ही साउंड आएगा। ऑडियो टैग, और इसमें अगर हम कोई भी साउंड देना है तो उसके लिए हम ऑडियो टैग का भी यूज़ कर सकते हैं। ऑडियो टैग एक HTML तत्व है जो आपको अपने वेब पेज में ऑडियो फाइलें डालने की अनुमति देता है। आप ऑडियो फाइल के URL को निर्दिष्ट करने के लिए SRC विशेषता का उपयोग करते हैं, यानी कि आप SRC टैग का यूज़ करते हैं। जब भी आपको कोई ऑडियो जोड़नी होती है तब आप यहाँ पर यूज़ करते हैं SRC टैग। या आप विभिन्न यानी कि अलग-अलग ब्राउज़रों के लिए एक से अधिक ऑडियो स्रोत प्रदान करने के लिए ऑडियो टैग के अंदर सोर्स टैग का प्रयोग कर सकते हैं। उदाहरण के लिए यह कोड आपके वेब पेज में sound.mp3 नाम की एक ऑडियो फाइल एम्बेड करेगा। जैसे कि ऑडियो SRC, हमने SRC क्यों दिया है, क्योंकि हमें इस नाम की फाइल इसमें जोड़नी है। और लास्ट में हम यहाँ पर ऑडियो टैग को क्लोज कर देंगे। वैकल्पिक रूप से यह कोड स्रोत प्रदान करेगा, एक TTT प्रारूप में और दूसरा OGG प्रारूप, और ब्राउज़र को सर्विस रेट चुनने दें। हम इसका जो एग्जाम्पल है वो आप यहाँ पर इस तरह से देख सकते हैं। अगर हमें किसी में बैकग्राउंड साउंड देना है तब हम यहाँ पर इस तरह से स्टार्ट करें HTML, फिर उसके बाद हेड के अंदर हम यहाँ पर देंगे टाइटल। टाइटल में आप क्या शो करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर देंगे। टाइटल लिखने के बाद हम यहाँ पर, जैसे कि हमने यहाँ पर टाइटल में दिया है टू सेट बैकग्राउंड म्यूजिक, उसके बाद हमने टाइटल को क्लोज कर दिया क्योंकि हमें सिर्फ इतना ही टेक्स्ट टाइटल में दिखाना है। इसके बाद टाइटल के बाद हम हेड को क्लोज कर देंगे। फिर इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे वर्ड। अगर आपको यहाँ पर H1 टैग देना है, मतलब आपको कोई हेडिंग टैग देना है तो वो आप दे सकते हैं। आपको आउटपुट में इस तरह से लिखा हुआ शो करेगा, नाउ प्ले द म्यूजिक।
और हम हेडिंग टैग को क्लोज कर देंगे। ये इम्पोर्टेंट नहीं है, अगर आप चाहें ऑप्शनल है, लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। अगर आप H1 टैग देंगे तो आपका यहाँ पर जो लिखा हुआ दिख रहा है आपको, नाउ प्लेइंग अ म्यूजिक, ये आपको हेडिंग में शो कराएगा। बीजी साउंड, अगर हमें यहाँ पर बैकग्राउंड साउंड देना है, बीजी साउंड देंगे। उसके लिए हम जिस भी फाइल को हम इसमें अटैच करना चाहते हैं उसके लिए हम देंगे यहाँ पर ऐसा इक्वल लगाकर जो भी उस फाइल की लोकेशन है, जैसे कि डिजाइन के अंदर वेलकम डॉट वेब के नाम से है, तो हमने यहाँ पर उसकी लोकेशन दे दी। लूप देंगे, कितनी बार इसको लूप कराना है, वॉल्यूम कितनी होनी चाहिए, और हम लास्ट में बॉडी टैग से इसको क्लोज कर देंगे। और हमने सबसे स्टार्टिंग में HTML स्टार्ट किया था, तो यहाँ पर HTML क्लोज कर देंगे। इसी तरह से अगर आपको इसमें कोई लूप देना है, बैलेंस वॉल्यूम वगैरह, तो वो मैं आपको स्टार्टिंग में बताया था, तो इस तरह से आप दे सकते हैं। थैंक यू।